बापू आपका फोन बज रहा है। मिस्टर बापू प्लीज पिकअप द कॉल। बापू जी अपना फोन उठा लीजिए, आप कोई आपको कॉल कर रहा है बहुत देर से। बापू जी शायद बहुत जरूरी बात करना है किसी को आपसे, कृपया करके थोड़ा सा समय निकालिए बापू और कॉल रिसीव कर लीजिए। प्लीज बापू फोन उठा लीजिए ना, वरना फोन कट जाएगा बापू।